बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अरहम नवीद और अरहम से ह्यूरिस्टिक टॉक्स चैनल में आपको वेलकम करता हूं। तो फिर आज के वीडियो का टॉपिक एक क्वेश्चन की बेस पर है, जो कि इस चीज़ के बारे में है कि ऑस्ट्रेलियन पैरट ने ब्रीड की हुई है और उनका कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, तो क्या करें। सर्दी भी है, बर्ड को धूप में रखें या हम उसको कवर करें, या हम बर्ड के लिए क्या करें जिससे जो बर्ड है वो ब्रीड उसकी सही रहे। तो आज इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे, अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। तो फिर टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा ये क्वेश्चन है कि क्या आज आपने सूरह इखलास और दुरूद इब्राहिम पढ़ा? अगर नहीं पढ़ा तो काइंडली पढ़ लीजिएगा। तो फिर क्वेश्चन हमारा अब्बास अली साहब ने पूछा है, जिनका फर्स्ट एक्सपीरियंस है बर्ड रखने के रेफरेंस से। उन्होंने बर्ड रखे और बर्ड ने ब्रीड कर दी। उनका क्वेश्चन ये है कि क्या वो बर्ड को दिन टाइम धूप में रख सकते हैं या कवर करें, या क्या उसकी केयर है जिससे उनके बर्ड की ब्रीड जो है वो बेस्ट रहे और उनको बच्चे जो है वो मिल जाए जिनसे उनकी जो ऑस्ट्रेलियन पैरट की फैमिली है वो बढ़े। तो अब्बास अली साहब, एक बात याद रखिएगा, ये मैं पहले कई वीडियोस में बता चुका हूँ कि कभी भी अपने बर्ड की केज की जगह हरगिज़ ना बदलें अगर आपने ब्रीड लेनी है। अगर आपके बर्ड ने ब्रीड कर दी है या करने वाले हैं या आपने पेड़ अभी लाकर रखा है, जस्ट फर्स्ट टाइम जो जगह जैसा माहौल आपने सिलेक्ट करना है वो करके वहाँ पर केज रख दें। डेट्स इट। वहाँ से आपने केज नहीं हिलाना। आपने केज की जगह सिलेक्ट करते हुए सर्दी, गर्मी, बारिश सबको जहन में रखना है कि वहाँ पर बर्ड को तीनों मौसम में बेहतर माहौल मिल सके। धूप मिले बहुत अच्छी बात है और छाँव मिले वो भी बहुत अच्छी बात है, और बारिश से भी बच जाए, ऐसा कोई इन्वायरमेंट आपने क्रिएट करना है। अब जब उन्होंने ब्रीड कर दी है तो आपने कभी भी अपने बर्ड का पिंजरा चेंज नहीं करना, ना जगह हिलानी है, ना उसके अंदर कोई चेंजेस करनी है। ये सबसे बड़ा वीक पॉइंट है। जब आप जगह चेंज करेंगे तो बर्ड डिस्टर्ब हो जाएगा और फीमेल पैरट अंडों के ऊपर नहीं बैठेगी या अंडे बाहर फेंक देगी, और इसका नुकसान यह है कि वो ऑलमोस्ट 2-3 मंथ्स तक ब्रीड नहीं करेगी, क्योंकि उसे आप पर यकीन नहीं, फियर है, डर है उसको आपके माहौल से। तो यहाँ पर ये बात जहन में रखनी है कि आपने अपने बर्ड को कभी भी तंग नहीं करना जब उन्होंने ब्रीड कर दिया, तब तक जब तक वो बर्ड अंडे देकर अंडों में से बच्चे निकल आए और बच्चे मटकी से बाहर आ जाएं और बच्चे खुद खाना पीना शुरू ना कर दें। जब वो खुद खाना पीना शुरू कर दें तब आप अपने केज की जगह भी बदल सकते हैं, अंदर के केज का माहौल भी बदल सकते हैं, या मटकी भी बदल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक बात और बताता चला जाऊँ, जब फीमेल पैरट बच्चे बाहर निकालती है, मेल उनको दाना देना शुरू कर देता है, नर दाना खिलाने लग पड़ता है उनको, फीमेल पैरट अंदर दोबारा अंडे दे देती है। इस सूरत में आप ना जगह चेंज कर सकते हैं ना माहौल चेंज कर सकते हैं। तो करना क्या है, जब बच्चा बाहर आया मटकी फ़ौरन उतार देनी है। मटकी जब आप उतार देंगे उसका आपको ये बेनिफिट होगा कि फीमेल पैरट अंडे नहीं देगी। तो आपने क्या करना है, आपने तब तक वेट करना है जब तक बच्चे सेल्फ ना हो जाए। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। हम लोग कहते हैं कि बच्चे बाहर निकल आए, डेड सीट। जब हम जगह चेंज कर देते हैं, फीमेल पैरट और मेल डर जाता है तो वो अपने बच्चों को भी दाना नहीं खिलाता। उस सूरत में जो बड़े बच्चे होते हैं वो तो जो है दाना खा लेते हैं, हल्का फुल्का बच जाते हैं, सरवाइव कर जाते हैं, लेकिन जो सबसे छोटा बच्चा होता है उसके लिए सरवाइव करना मुश्किल हो जाता है। ये भी पॉसिबल है कि 20-30% जगह चेंज करके मेल दाना खिलाता रहे, लेकिन चांसेस रिस्क के बढ़ जाते हैं, तो रिस्क आपने नहीं लेना। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अब्बास अली साहब आपको इस वीडियो में ज़रूर आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।